सो हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दिस इज शिवम गौतम और आप देख रहे हैं स्केचेस शिवम 7। आज की वीडियो बहुत मज़ेदार है। एक प्रोडक्ट मैं ढूंढ के लेकर आया हूँ, शॉर्पनर प्लस इरेजर का कॉम्बो। एंड इसकी करेंगे आज हम वीडियो में अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू देखेंगे, इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड इसके साथ कुछ एक्सपेरिमेंट भी करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको उसका आउटर लुक दिखा देता हूँ। तो यह है डॉम्स कंपनी के 2 इरेजर प्लस शॉर्पनर कॉम्बो। इसी में इरेजर और शॉर्पनर है। मेरे पास 2 कलर में, एक ऑरेंज है और एक ग्रीन कलर है। और भी बहुत सारे कलर में आते हैं, तो एक को ओपन करके देखते हैं। तो ये हमने ओपन कर लिया है, एक डॉम्स का शॉर्पनर प्लस इरेजर। ये ट्रायंगुलर शेप के अंदर है एंड इसको ओपन करके देखते हैं। सबसे ऊपर इसके ऊपर मिलता है हमें इरेजर, फिक्स्ड है बिल्कुल अच्छी तरीके से। इसके ऊपर ढक्कन लगा देते हैं और नीचे की तरफ एक खोलने के बाद एक शॉर्पनर है, ये भी फिक्स कर रखा है इन्होंने। ओके, एंड इसकी ब्लेड भी नॉर्मल जो शॉर्पनर आता है उसी की तरह है, ये भी उसकी ही तरह ब्लेड लगी हुई है इसमें स्क्रू के साथ। एंड पीछे की तरफ एक होल दिया हुआ है जहाँ पे अपन पेंसिल डाल के इसको शॉर्प करेंगे। एंड इसके ऊपर आउटर एक कवरिंग दे रखी है पूरी की पूरी, इसके अंदर इसको फंसा देते हैं। तो हमने इसको तो बाहर से देख लिया है, 10 रुपये का है। 5 रुपये का शॉर्पनर, 5 रुपये का रबर, मिक्स कर दिया तो कॉम्बो बन गया। तो इस 10 रुपये के अंदर इसकी खासियत यही है कि इसके अंदर अपन शॉप करते हैं तो इसमें डस्ट नहीं होती है। एंड दूसरी चीज़, इसका जो भी इरेजर है ऊपर का, इसके ऊपर थोड़ा शार्प है, तो इसको हम कुछ हेयर डिटेलिंग में भी यूज़ ले सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इसके साथ कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो गाइस, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में हम इसको गुड़ खा के देखते हैं कि लुढ़कता है नहीं। ये तो लुढ़क गया, पर एक तरीके से स्टेबल है। इसको किसी भी शेप में रख देंगे तो ये लुढ़केगा नहीं, पर फिर भी लुढ़क ही रहा है, देखिए। तो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में ये लुढ़क रहा है, इतना ज़्यादा वो स्टेबल नहीं है। अगर टेबल से गिरा तो वो गिर जाएगा। तो गाइस, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट देख लिया। अब सेकंड एक्सपेरिमेंट में इसको नीचे गिरा के देखते हैं कि इसकी बॉडी कितनी स्ट्रांग है, मेरी तरह नहीं। तो गाइस, ये मेरे हाथ में है, इसको नीचे गिरा के देखते हैं टूटता है या नहीं। इसका तो कुछ नहीं बिगड़ा, बस इसका कैप खुल गया है। तो इसको फिर से गिरा के देखते हैं कि देखिए इसके कुछ होता है या नहीं। इस बार भी इसका कैप खुल गया दूसरी साइड से, पर ब्रेक नहीं हुआ। तो गाइस, दोनों ही केस में हमने इसको नीचे गिरा के देखा, बस इसके ये कैप ओपन हो जाता है, बाकी तो टूटा तो नहीं। अब इसके साथ कुछ और करते हैं, पेंसिल शॉर्प करके देखते हैं। चलिए। सो गाइस, यहाँ पर हमारे पास एक शॉर्पनर ये वाला ही डॉम्स का। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर 3 पेंसिल है। ये है फेबर कैस्टल की पेंसिल ग्रेफाइट, एंड ये है स्किन टोन की स्माइलिंग की कलर पेंसिल, एंड लास्ट में हमारे पास सॉफ्ट चारकोल पेंसिल। तो इन तीनों को करते हैं। सबसे पहले हम शॉर्प करेंगे इसको, ग्रेफाइट पेंसिल को। तो देखिए गाइस, बिल्कुल अच्छी तरीके से शॉर्प हो गई है, आप देख सकते हैं इसे। तो बिल्कुल शार्प पॉइंट वाली शॉप हो गई है एंड सारी डस्ट भी इसी के अंदर ही है, ये देखिए। अब नेक्स्ट नंबर पे हम इसको शॉप करेंगे इससे, इसको कलर पेंसिल को मैंने इसमें लगा दी है। एंड ये टूट रही है गाइस, कलर पेंसिल इससे शॉप नहीं हो रही है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं। थर्ड नंबर पे हम इससे शॉप करेंगे चारकोल पेंसिल, मैंने इसमें लगा दी है। एंड बिल्कुल अच्छी तरीके से शॉप हो चुकी है। एंड इसकी डस्ट निकाल देते हैं। देखिए इसका ब्लेड भी ऐसी है।
सो गाइज मैंने इससे तीनों तरह की पेंसिल्स को शॉप करके देख लिया है। आपने देखा फेबर कैस्टल की ग्रेफाइट पेंसिल को जब मैंने शॉप किया तो वो बिल्कुल शार्प पॉइंट में शार्प हो गई, एंड कीप स्माइलिंग की जो कलर पेंसिल थी मैंने उसको शॉप किया तो वो टूट गई क्योंकि वो वैक्स बेस्ड थी। मोम वाली पेंसिल आती है वो इससे शॉप नहीं होती है, वैसे भी नॉर्मल शार्पनर से भी नहीं होती है, वो उसको सिर्फ ब्लेड से ही शार्प कर देना चाहिए, वैसे वो नॉर्मल शार्पनर से भी शार्प नहीं होती थी। तो और जो तीसरी थी वो थी चारकोल पेंसिल। चारकोल वैसे नॉर्मल शार्पनर से भी हो जाता है, ये भी नॉर्मली शार्पनर है, तो उससे शार्प किया तो वो भी अच्छी तरीके से शार्प हो गई। पर जो चारकोल पेंसिल रहती है ना वो धीरे धीरे मतलब 2-3 बार यूज़ लेने के बाद ही वो शार्पनर की ब्लेड को ख़राब कर देती है, तो वो इसे भी ख़राब कर देगी। तो आप उसको तो चारकोल एंड जो कलर पेंसिल्स हैं उनको तो कटर से ही शार्प करें, और बाकी जो ये वाला डोम्स का जो इरेजर प्लस शॉर्पनर का कॉम्बो है इसमें आप ग्रेफाइट पेंसिल ही ज़्यादा शार्प करें क्योंकि ग्रेफाइट ज़्यादा यूज़ में आती है, तो उससे शार्प कीजिए और मतलब डस्ट नहीं होगी, आप कहीं पे भी इसे शार्प करके इसी में इकट्ठा रहने सकते हैं। फिर 2-3 बार शार्प के बाद आप डस्ट निकाल दीजिए। तो ऐसे कि जो चीप प्रोडक्ट्स है ये सिर्फ 10 रुपये का है, आप इसे अमेजोन से या फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं। वहाँ पर 10 का कॉम्बो पैक ही आता है, मतलब 10 शार्पनर एक साथ बाय करेंगे आप 100 रुपीज़ में, तो ही तो वरना आपके बगल के कोई से भी स्टेशनरी स्टोर पर आपको ये अवेलेबल हो जाएगा। और ऐसे ही अगर आप और भी प्रोडक्ट देखना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप ये वाला प्रोडक्ट दिखा दीजिए। तो मेरी और भी वीडियोस है चीप अप्सरा इरेजर 20 रुपीज़ वाला, उसका भी इधर क्लिक कर सकते हैं, एंड जो चीप मटेरियल्स है उनकी भी वीडियो है, तो आप चैनल पर जाएं और ज़रूर उन वीडियोस को देखें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। जय हिंद, जय भारत।